राधे राधे प्रयागराज। तो आज अहमदाबाद में हुए बेबस कर देने वाले इतने बड़े प्लेन हादसे में जिनकी भी जान गई, ईश्वर उनकी आत्मा को शांति प्रदान करे एवं उनके परिवारजनों को इस दुख की घड़ी में दुख सहने का साहस दे। ईश्वर उन्हें अपने साथ चरणों में स्थान दे। इसके साथ ही साथ हमारी आप सभी से भी प्रार्थना है कि जिन्होंने भी अपनी जान गंवाई है उनकी आत्मा की शांति के लिए आप जहाँ से भी हैं वहाँ से भी उनकी आत्मा की शांति के लिए प्रार्थना करें कि ईश्वर उनकी आत्मा को शांति प्रदान करें।